राम राम भाई सारन है। तो होप करता हूँ कि आप लोग सब बढ़िया ही होंगे भाई। तो आज भाई अपनी बाइक में आप व्हील डलवाने चालन लग रहे हैं, तो आप दिखाते हैं, अपनी बाइक भी दिखाऊंगे और भाई व्हीला का प्राइस भी बताऊंगे। तो भाई जाना बस व्हील डलवान। और भाई पहला व्लॉग है, लाइक करियो भाई, सब्सक्राइब करियो भाई, फुल सपोर्ट करियो भाई ने। तो भाई लो भाई चेक करो यार अपनी बाइक भाई, देख लो भाई बस जान लग रहे भाई व्हील डलवान। पहले अपनी में यहाँ व्हील है भाई जो कंपनी दिया अगर 5 वाले, तो आज दूसरे व्हील डलवान जान लग रहे भाई इसमें। देखो भाई यहाँ कुछ मॉडिफिकेशन करा रखी, बाकी इसकी कंप्लीट पूरी वीडियो ले आऊँगे भाई क्या करा रखे है इसमें। तो चलो भाई चलते हैं व्हील डलवान। भाई दुकान पे आ गए हैं, ये भी व्हील डलवाऊंगे, इसमें डलवाऊंगे। अरे उसमें सामने स्प्लेंडर खड़ी उसमें अभी बाइक किया है। भाई बस आने लग रही व्हीलर यहाँ भाई बालक खड़े यार, पूरी भीड़ लग रही भाई। चलो अभी व्हील आने लग रहे भाई, फिर व्हील डलवाते हुए दिखाएंगे भाई तुमने। भाई कैसी लग रही भाई बाइक? मतलब भाई मस्त रिएक्शन है भाई बालका के, बालक आ लिया भाई लैग हो रहा है देखने दी, पूरी भीड़ लग गई भाई बालका की। सारे लोग घुमाऊंगे भाई। ये अपना भाई गुज्जर खड़ा भाई और रौनक खड़ा भाई। ला भाई व्हील आ गए, बाइक भी खड़ी करती है मिस्त्री का। तो जो गाल लगा भाई, व्हील खोल के दिखाऊंगा भाई तुमने। ला भाई व्हील गालने चालू कर दिए हैं यार भाई, व्हील आड़े गलवाऊंगे भाई। दोनों बाइका का भाई अगला अगला टायर काट लिया, पहला अगले गाल देंगे फिर भाई पिछड़ लें, या भाई अपने भाई की या भाई दूसरे भाई की। यहाँ व्हील है भाई दोनों सेम है, उस बाइक में भी यही गलेंगे इसमें भी। ला भाई अगला टायर खोल दिया अपने का भी, और वह भाई की गलती ये अपनी में गल लेंगे भाई। ये देखो भाई व्हील चेक करो। तुम क्या कर रहे हैं? लो भाई अगले टायर गल दिया, अगले टायर में लो व्हील गल दे, गलना बेडन लग रहे, फिर पिछला खोल लेंगे। टाइम लगा रहे भाई ये तो ज़्यादा। ला भाई अगला डन, ये अपना पिछला खोल लिया, ये उसमें डाल लेंगे। और भाई जी में भाई पिछला भी हो लिया और अगला भी हो लिया। देखो भाई लुक देखो, बाकी थोड़ी बाइक गंदी सी हो रही है, साफ सूफ करके अच्छे से दिखाऊंगे आपका है पहले व्हील डलवाने के बाद। ला भाई व्हील डलवा ले तो रोड़ा भी हो गया भाई बीच में, ओ बैजे भाई। चलो बाजने दो भाई, हम भी देख रहे हैं। बाकी जा लिया भाई चटवाना से यार, व्हील डल रहे थे भाई, पीछे देखा बदमाशी चल रही बालका की। ला भाई डन, ये बाग जगह दिखाऊंगे आप तो सारी चीज़ें बड़े बड़ा दिखाऊंगे, प्राइस वगैरह बताऊंगे। तो चलो यहाँ तो चलते हैं। ला भाई दोनों बाइक में डलवा लिया यहाँ। या देखो भाई पहले तो इस बाइक की लुक चेक करो कैसी लग रही भाई। अब भाई उस अपने की देखो, ये देखो भाई। भाई होप करूँगा तुमने बढ़िया लग गए होंगे, बाकी कमेंट करके बता दियो कैसे लगे। ये देखो भाई साइड तो चेक करो। तो लो भाई गलवा के आ गए हैं। तो करता हूँ आपने व्लॉग बढ़िया लगा होगा, तो बढ़िया लगा तो भाई लाइक कर लियो, शेयर कर लियो और भाई सपोर्ट कर दियो भाई ना। तो भाई चलते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।